सकते हैं हमारे अयोध्या में मोदी जी आ गए हैं झंडा लगाने अयोध्या में। आप लोग देख सकते हैं, देख लीजिए हेलीकॉप्टर से, देख लीजिए आपको दिखाओ। खाना नहीं खाई हो क्या? थोड़ा तेज बोलो। अरे कितना तेज बोले, सही में नहीं खाई हूँ, बात सही है। दिखा दिखा, देखो मोदी आए हैं हमारे, देखिए हमारे देखिए, आए हैं, देख लीजिए आप देख सकते हैं गाइस लोग देख सकते हैं आप लोग, मोदी जी आए हैं झंडा लगाने के लिए हमारे अयोध्या में। मोदी जी का स्वागत है। हाय